आजकल मौसम बार बार बदल रहा है और इस वजह से हर घर में किसी न किसी को सर्दी, खांसी, बुखार जैसे रोग हो रहे हैं। जिनकी बॉडी की इम्यूनिटी यानी बीमारी से लड़ने की ताकत कम है, उन्हें ये बीमारियां जल्दी लग जाती है। इनसे बचने के लिए कुछ सिंपल और जरूरी बातें फॉलो करें। नंबर 1, बाहर का खाना कम से कम खाएं। नंबर 2, हर दिन फल जरूर खाएं, खासकर मौसम के हिसाब से मिलने वाले फ्रेश फल। पानी को उबालकर या अच्छे फिल्टर से साफ करके ही पिए। आइसक्रीम और ठंडी चीजें कुछ दिनों के लिए ना खाएं, जब तक मौसम ठीक नहीं हो जाता। छोटी छोटी सावधानियां आपको और आपके परिवार को बड़ी बीमारियों से बचा सकती है। अपना ध्यान रखें, क्योंकि सेहत ही सबसे बड़ी दौलत है।